लोग कहते हैं खुश रहा करो, काश कभी रहने भी देते खुशी। तुम एटीट्यूड में रहना, दुआओं में मुझे कोई और मांग लेगा। माना अपने पसंद तो वो बहुत है यार, पर उसे भूल जाना ही बेहतर है। हमने हंस के छोड़ दिया उसे भी, जिसे पाने के लिए हम बहुत रोया करते थे। वाह, क्या खूब पागल बनाया ना आपने मेरा, ना खुद का किया ना किसी और का होने दिया। किसी ने कहा कि जिसे चाहो उससे कुछ मत चाहो। उसके साथ रिश्ता मेरा किराए के घर जैसा रहा, मैंने उसे सजाया तो बहुत, लेकिन वो कभी मेरा नहीं हुआ। सुनो, एक दिन तुम्हारे ही कर्म तुमसे मिलने आएंगे, उस दिन हैरान मत होना। सोचा नहीं था कि इतनी जल्दी खत्म कर दोगे सब कुछ, पास तो ऐसे आए थे कि जैसे उम्र भर साथ निभाओगे। अब डर लगता है किसी से बात करने में। क्यों, कहीं फिर से प्यार ना हो जाए इसलिए? नहीं, कहीं फिर से किसी की आदत ना लग जाए इसलिए। मैं उसकी दूसरी मोहब्बत था, वो पहली मोहब्बत का दुख सह चुकी थी, सो उसने पहली मोहब्बत की सजा मुझे दी। मुझसे पूछो मिसाल हादसों की, मैंने अपने बाप को जाते देखा है। काश मुझे पता होता कि तुम मेरे साथ ऐसा करोगी, कसम खुदा की रिश्ता जोड़ने से पहले हाथ जोड़ लेता। सुनो, हम लड़कियां दिल दुखने पर रातों को सड़कों पर नहीं फिर सकती, हम अपना दर्द सिगरेट के धुएं में नहीं उड़ा सकती, हम अपना गुस्सा तुम्हारी तरह घर वालों पर भी नहीं उतार सकती, हमें तो रोने के लिए भी रात का इंतजार करना पड़ता है ताकि हमारे आंसू तकिए में समा सकें। अगर हमारे अंदर सब कुछ टूट भी रहा हो तो हमने फिर भी सबसे हंस कर बात करनी होती है। हम लड़कियां यहाँ तक कि अपनी पसंद भी नहीं बता सकती, वरना हमारे माँ बाप की इज्जत नहीं रहती। और यकीन माने, हम लड़कियां तो अपनी मर्जी से मर भी नहीं सकती, वरना लोग फिर ये इल्जाम लगा देते हैं कि बद किरदार थी इसीलिए मर गई।